जब हम आए जगत में हम हसे जग रोए, ऐसे करनी कर चले हम हसे जग रोए। पहला मरण कबूल जीवन की शनिया जिन मन रखिया
ਪਾਵਨ ਤੇ ਪਵਿੱਤਰ ਹਜ਼ੂਰੀ ਜੜ ਪੂਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਆਓ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਫਤਿਹ ਮਲਾਈਏ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਫਤਿਹ ਦਾ ਜਵਾਬ ਫਤਿਹ ਨਾਲ ਦੇਣਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਮਾਤਾ ਗੁਰਦੇਵ ਕੌਰ ਜੀ ਦੀ ਅੰਤਮ ਅਰਦਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਫੁੱਲ ਭੇਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਦੁੱਖ ਸਾਂਝਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਖੜਾ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਸੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਿਉਂ ਕਿ ਬੈਠੇ ਪਿਆਰੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਮਾਤਾ ਗੁਰਦੇਵ ਕੌਰ ਜੀ ਦੀ ਅੰਤਮ ਅਰਦਾਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਜੀ ਐਪੀ ਗੋਬਿੰਦ ਭਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਬਾਰੇ ਮਹਾਨ ਖਨੌੜਾ ਜੀ ਜਨਰਲ ਸਕੱਤਰ ਪੰਜਾਬ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਕਾਂਗਰਸ ਅੱਜ ਇਸੇ ਹੀ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਸਰੀ ਢਿੰਗੀ ਜੀ ਅਮਰੀਸ ਸਰਪੰਚ ਜਸੋਂ ਬਾਜਰਾ ਦੀਪੀ ਜੀ ਫਾਰਮਾ ਟਰੈਕ ਦੇ ਓਨਰ ਨੇ ਮਾਲਕ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਦੁੱਖ ਸਾਂਝਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ। ਅਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਾਧੋ ਖੜੀ ਰਾਧਾ ਸੁਮੀ ਨਾਭਾ ਡੇਰੇ ਦੇ ਇੰਚਾਰਜ ਨੇ ਜਾਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਢੀਂਸਾ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਦੁੱਖ ਸਾਂਝਾ ਕੀਤਾ। ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕੁਝ ਭੇਟਾਂ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਮਾਤਾ ਗੁਰਦੇਵ ਕੌਰ ਜੀ ਦੀ ਅੰਤਮ ਅਰਦਾਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਪਿੰਡ ਬਿਸ਼ਨਗੜ੍ਹ ਆਏ ਹਾਂ। ਮਾਤਾ ਜੀ ਚਾਹੇ ਉਹ ਤਕਰੀਬਨ 72-73 ਸਾਲ ਦੀ ਆਯੂ ਭੋਗ ਕੇ ਗਏ। ਅੱਜ ਆ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਤਾ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਜੀਵਨ ਤੋਂ ਇਹ ਸੇਧ ਲਈ ਕਿ ਮਾਤਾ ਜੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਨਿੱਘੇ ਸੁਭਾਅ ਦੇ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਸੰਸਕਾਰ ਦਿੱਤੇ ਜਿਹਦੀ ਬਦੌਲਤ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਸਾਰੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮਾਤਾ ਜੀ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾ ਅਤੇ ਸਤਿਕਾਰ ਭੇਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਨੇ। ਸਰਦਾਰ ਸਾਧੂ ਸਿੰਘ ਜੀ ਧਰਮਸੂਤ ਕੈਬਨਿਟ ਮੰਤਰੀ ਪੰਜਾਬ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਆਉਣਾ ਸੀ ਪਰ ਉਹ ਕਿਸੇ ਰਜੇਵੇਂ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕੇ। ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਮੈਂ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਵਾਈ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਦੁੱਖ ਸਾਂਝਾ ਕੀਤਾ। ਜਪਿਆ
ਪੜਹੀ ਸ਼ਕਿਆ ਦੇਖ ਚਲਾਈ ਤੇ ਗਵਾਹੀ ਦੇਖ ਸੁਣ ਕੇ ਅਣਡਿੱਟ ਕੀਤਾ ਬਿਨਾ ਪਿਆਰਿਆਂ ਸਚਿਆਰਿਆਂ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਕੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸ਼੍ਰੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਸਿੰਘਿਆਂ ਨੇ ਧਰਮ ਹੇਤ ਸੀਸ ਦਿੱਤੇ ਬੰਦ ਬੰਦ ਕਟਾਏ ਖੋਪੜੀਆਂ ਲਹਾਈਆਂ ਚਰਖੜੀਆਂ ਤੇ ਚੜੇ ਤਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਚਿਰਾਏ ਗਏ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਲਈ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਧਰਮ ਨਹੀਂ ਹਾਰਿਆ ਸਿੱਖੀ ਕੇਸਾਂ ਸਮਾਜਾਂ ਸੰਗ ਨਿਭਾਈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਕੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸ਼੍ਰੀ ਮਹਾਰਾਜ ਪੰਜਾਂ ਤਖਤਾਂ ਸਰਬੱਤ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਗੁਰਧਾਮਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਕੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸ਼੍ਰੀ ਪ੍ਰਥਮੇ ਸਰਬ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੀ ਅਰਦਾਸ ਹੈ ਜੀ ਸਰਬ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਬਖਸ਼ਣ ਦਾਨਾ ਸਿਰਨਾਮ ਦਾਨ ਸ਼੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਇਸ਼ਨਾਨ ਚੌਂਕੀਆਂ ਚੰਗੇ ਹੋਗੇ ਜੁਗ ਜੁਗ ਅਟਲ ਧਰਮ ਦਾ ਜੈ ਜੈਕਾਰ ਹੋਵੇ ਬੋਲਣਾ ਜੀ ਸ਼੍ਰੀ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਮਨ ਨੀਵਾ ਮਤ ਉੱਚੀ ਮੰਤ ਪਤ ਦਾ ਰਾਖਾ ਹੇ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਆਪ ਜੀ ਆਪਣੇ ਪੰਥ ਦੇ ਸਦਾ ਸਹਾਈ ਦਾ ਦਰ ਜੀਓ ਸ਼੍ਰੀ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਪੰਜਾ ਸਾਹਿਬ ਅਤੇ ਹੋਰ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਗੁਰਧਾਮਾਂ ਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਪੰਥ ਨੂੰ ਵਿਛੋੜਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਖੁੱਲੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਦਾਰ ਅਤੇ ਸੇਵਾ ਸੰਭਾਲ ਦਾ ਦਾਨ ਆਪ ਜੀ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰੇ ਪੰਥ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ੋ ਹੇ ਮਾਣਿਆਂ ਦੇ ਮਾਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੀ ਬਾਣਿਆਂ ਦੇ ਤਾਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨਿਓਟਿਆਂ ਦੀ ਓ ਧੰਨ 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 ਸਾਹਿਬ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਔਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਔਰ ਆਪ ਜੀਆਂ ਦੇ ਮਹਾਂਵਾਕ ਹਨ ਰਾਣਾ ਰਾਵਣਾ ਪੂਰਾ ਹੈ ਸ਼ਾਂਤੀ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਸਤਿਗੁਰ ਜੀ ਆਪ ਜੀਆਂ ਦੇ ਮੂਲ ਆਸਰੇ ਲੈਂਦੇ ਹੋਏ ਆਪਣੇ ਗ੍ਰਹਿ ਵਿਖੇ ਤੁਰਕੀ ਬਾਣੀ ਆਈ ਤਿੰਨ ਸਭੀ ਚਿੱਤ ਮਿਟਾਈ ਦੇ ਮਹਾਂਮਤ ਅਨੁਸਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਜੀ ਸ੍ਰੀ ਸਹਿਜ ਪਾਠ ਆਰੰਭ ਕਰਵਾਏ ਹੋਏ ਸਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਆਦਿ ਤੋਂ ਮੱਧ ਮੱਧ ਤੋਂ ਸੰਪੂਰਨ ਭੋਗ ਪਾਏ ਗਏ ਹਨ ਉਪਰੰਤ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਅੰਦਰ ਕਾਜਕ ਮੈਂ ਕੀਰਤਨ ਪ੍ਰਧਾਨਾਂ ਗੁਰਮੁਖ ਜੱਗੇ ਲਾਏ ਧਿਆਨਾਂ ਦੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀ ਵਿਚਾਰ ਕਰਦਿਆਂ ਕੋਲੋਂ ਅਨੇਕਾਂ ਹੀ ਪ੍ਰਕਾਰਾਂ ਦੀਆਂ ਬੇਅੰਤ ਭੁੱਲਾਂ ਗਲਤੀਆਂ ਤਰਕੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਸੋ ਅਣਜਾਣ ਬੱਚੇ ਸਮਝ ਕੇ ਮਾਫ ਕਰ ਦੇਣਗੇ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ੁੱਧ ਗੁਰਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਸ਼ੁੱਧ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦੀ ਬਲਬੁੱਧੀ ਬਖਸ਼ਣੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨ ਪਿਤਾ ਜੀ ਬੜੀ ਸੁਣੀ ਗੁਰਬਾਣੀ ਸੱਚਖੰਡ ਵਿਖੇ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਕੁਛ ਭਾਵ ਉਸ ਵਿਛੜੀ ਹੋਈ ਰੋਗ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨਾ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨੇ ਸਤਿਗੁਰ ਜੀ ਉਸ ਵਿਛੜੀ ਹੋਈ ਰੋਗ ਨੂੰ 84 ਲੱਖ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਭਟਕਣ ਤੋਂ ਵਿਚਾਰ ਕੇ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਨਿਵਾਜ ਬਖਸ਼ਣਾ ਪਿਛਲੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਭਾਣਾ ਮੰਨਣ ਦਾ ਬਲ ਅਤੇ ਉੱਦਮ ਬਖਸ਼ਣਾ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨੇ ਸਤਿਗੁਰ ਜੀ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਮੇਹਰ ਭਰਿਆ ਹੱਥ ਰੱਖਣਾ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਮੇਹਰ ਭਰਿਆ ਹੱਥ ਰੱਖਣਾ ਦੁੱਖਾਂ ਕਲੇਸ਼ਾਂ ਵਿਘਨਾਂ ਦਾ ਨਾਸ਼ ਕਰਨਾ ਸੁੱਖਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਤਾਪ ਕਰਨਾ ਆਪਣੀ ਭਜਨ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਲਾਣਾ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨ ਪਿਤਾ ਜੀ ਇਸ ਟਾਈਮ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਜੋ ਵੀ ਮਾਈ ਭਾਈ ਸੰਗਤਾਂ ਤਿਲ ਫੁਲਕੇ ਢਾਵਾਂ ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਈਆਂ ਹਨ ਸਭ ਦੀਆਂ ਤਿਲ ਫੁਲਕੇ ਢਾਵਾਂ ਦਰ ਤੇ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀਆਂ ਕਦਮ ਕਦਮ ਚੱਲਿਆ ਲੇਖੇ ਵਿੱਚ ਲਾਣਾ ਗੁਰਸਿੱਖੀ ਜੀਵਨ ਬਖਸ਼ਣਾ ਅੰਗ ਸੰਗ ਹੋ ਕੇ ਸਹਾਇਤਾ ਕਰਨੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨ ਪਿਤਾ ਜੀ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਅੰਦਰ ਪੰਚਾਹਾਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਕੜਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦੀ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ ਦਰ ਤੇ ਪ੍ਰਵਾਨ ਹੋਏ ਪ੍ਰਵਾਨ ਹੋਇਆ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਵਰਤੇ ਜੋ ਜੀ ਸਕੇ ਸੋ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਨਾਮ ਜਪੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ
ਪਵਿੱਤਰ ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਬਖਸ਼ ਕੇ ਕਰੋ ਸੰਤਾਂ ਨੂੰ ਕਿਰਦਾਰਤ ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਤੇ ਚੱਲਣ ਦੀ ਸਮਰੱਥਾ ਬਖਸ਼ੋ ਸੋਚੀ ਪ੍ਰੇਰਣਾ ਕਰੋ ਸਹੀ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੇ ਮੇਲ ਮੇਲੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਿਲਿਆ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਨਾਮ ਚਿਤਿਆ ਵੈ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਦੇ ਪਾਣੀ ਸਰਬਤ ਦਾ
फिर हो मैं सार नानक सच्चा सर्व दातार जे को डूबे फिर हो पवित्र हजूरी जड़ पूरी सा संगत आओ सब तो पहला फतेह मिलाइए सारे ने हाथ जोड़ के फतेह का जवाब फतेह ना देना वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की अज असी माता गुरदेव कौर जी की अंतम अरदास दे विच उन्हां नूं श्रद्धा दे फुल भेट करने वास्ते परिवार नाल दुख साझा करने वास्ते शामिल हुए हैं। मैं बाहर खड़ा सुन रहा सी बहुत ही सत्कार जो साडे बाबा जी रणजीत सिंह जी ढिंगीवड़ अपनी कथा राही अपने बराकमय कीर्तन के नाल संगतां नूं जोड़न की कोशिश की। माता गुरदेव कौर जी जिन्होंने अपना परिवार बड़ी मेहनत अते लगन नाल बच्चों सही एजुकेशन दे के परिवार को अज के अजोके समय के जोड़ी रखी है वो गुरु घर के धारनी नितनेमी सारा ही ढींसा परिवार है वो उन्होंने अनोखी निशानी है। असी देशों के विदेशों के जाने घर तो जो सू फोन आता साढ़े भैन साढ़े भरा साढ़े बच्चे साढ़े दोस्त सानू एको सवाल करते हैं भी तुसी की कमाने तुहाडी तनखाह की है गल मुकदी है सारी आके पैसे पर एक मां अजिहा शब्द है जिहदा कि पहला शब्द हुंदा बेटे तैं रोटी खाधी है जा नहीं। मां एक अजिहा शब्द है मां एक अजिहा रुतबा जिहनूं कि असीं कदे पूरा नहीं कर सकते पर विदेशां दे विच हुंदा है साडे बजुर्ग माता पिता नूं असीं लै जांदे आ उहनां नूं एक कमाऊ दे विषय से ही देख लिया जाता उन्होंने उन्नी रिस्पैक्ट तो उन्ना सत्कार नहीं होंगे जिन्ना कि साढ़े पंजाब के देखने मिलता ये ढींसा परिवार हरप्रीत जी बिशनगढ़ उन्होंने परिवार चो किरतपाल जी कुलवंत जी ये मेरे क्लास फैलो असं कट्ठे रपदमण कॉलेज के पढ़े हैं बिट्टू वीर साढ़े जेडे मैनेजर साहब ने यह सब तो सीनियर से असी जूनियर से मेरा रबता इस परिवार न बहुत कई साल योजे परिवार को सू सिक्ख्या मिलती है कि असी अपने बच्चों एक एजुकेट परिवार करिए चंगे संस्कार दीए क्योंकि समाज के दिखावा बढ़ गया तो इंसानियत की कदर बहुत घट गई है ये असी जाने बाहर यही समझाने भी माँ प्यो नहीं मिलते इन्हों का मुल असी नहीं दे सकते जमीन अलग चीज़ है पैसा अलग चीज़ है पर जेडे बच्चों के माँ प्यो है नहीं सिरते उन्होंने पता लगता जिस तन लगियां सो तन जाने कौन जाने पीड़ आए माँ का सब तो बड़ा दुख है उम्र उन्होंने बहुती हो चाहे थोड़ी हो माँ का हरिया भरिया परिवार पिछे देख के बड़ी खुशी भी होती है कि बच्चों
एजुकेशन के नाल जोड़ के किसानी किते दे नाल जोड़ के अपनी मेहनत के साथ परिवार को दसा नहों की किरत करनी सिखाया सानू बहुत कुछ सीखने को मिलता है। असी देशों विदेशों तो ही इतने आए हैं पंजाब दे विच तां जो साढ़े समाज का सुधार हो सके, नहीं बाहरों आने दिल करता किसी का नहीं करता, पर सानू दुख होंदा जदों साढ़े भैन जदों साढ़े भरा साढ़े माँ प्यो का सत्कार नहीं करते, असी एक लालच की गुत्थी दे बिल चुके हैं। गुरु घर आप मनते हैं बड़ी खुशी की गल है, मंदिरों को आप मनते हैं बहुत खुशी की गल है, मनना चाहिए, पर धर्म सानू जोड़ता ना कि तोड़ता। पर साढ़े अज रिश्ते ने जोड़े नौहों के नाल टुटते जा रहे उद्दे च असी हैं, जो चंगा करते हैं वो असी करते हैं, जो माड़ा करता वो परमात्मा करता। समाज में साफ सुथरा भी असी बनाना, बच्चों चंगी शिक्षा भी असी देनी है, माँ प्यो का सत्कार भी असी ही करना साडा ही फर्ज है। महाभारत के युधिष्ठिर ने सवाल किया कि पृथ्वी तो भारा कौन है, युधिष्ठिर का जवाब यह कि माँ तो वह कोई भारा नहीं, माँ का भारा मतलब मेरे से जे किसी बच्चे को जन्म दिता उस माँ का रुतबा जोड़ा कि आप नहीं सकते। साड़िया बहुत संस्थावान काम कर जिड़िया कि बजुर्गों का सत्कार कर बहुत अनाथ आश्रम खुल रहे हैं, ये तो खुल रहे हैं ता जो असी अपने माँ प्यो का सत्कार नहीं करते। दास के कहने का भाव भी आपू अपने माँ प्यो का सत्कार करना चाहिए, जिमें कि यह ढेंसा परिवार के एकता उन्होंने भरा सारे कट्ठे खेतीबाड़ी कट्ठी पढ़ाई लिखाई कट्ठी खर्चे कट्ठे इनकम कट्ठी बहुत घट उदाहरण कर मन सिंह जी हरविंदर सिंह जी बिट्टू जेडे नीर साहब ने वह भी परिवार के मैंबर ने, जसविंदर सिंह जी जस्सी जंग सिंह जी चाचा जी मगर सिंह जी गुरनाम सिंह जी ढींसा जेडे कि हरप्रीत जी ढींसा के फादर ने, जगप्रीत ढींसा के फादर ने वह भी इस परिवार के मैंबर ने, हरप्रीत जी ढींसा दर्शन सिंह जी करम सिंह जी भगवान सिंह जी जेडे कि यूएसए ने वो भी इस परिवार के कहने ले। सोक संदेश के साढ़े को महाराणी परनीत कौर जी का काका रणदीप सिंह जी नाभा एम एल ए हलका मलोह तो साधु सिख धर्म सोची वालों साढ़े बहुत ही सत्कारयोग साढ़े बड़े वीर महंत खनौड़ा जी जेडे कि जनरल सकत्र ने पंजाब प्रदेश कांग्रेस कमेटी के महाराज साहब के बहुत ही नज़दीकियां चो ने परिवार के नाल दुख साझा करने वास्ते अपने कीमती जीवन छड़ के पहुंचे ने। मैं उन्होंने भी बेनती करता हाँ कि वह दो मिनट आईया संगतों को धन्यवाद पछतापन छकन की भी बेनती करे साढ़े बड़े वीर महान गुरु ग्रंथ साहब जी हजूरी की बैठक प्यारे साहब सन जी वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतह। अज आप बहुत ही सत्कार माता गुरदेव कौर जी की अंतर अरदास के उपर इकट्ठे हुए हैं। मेरे तो पहला हरप्रीत जी एम पी गोविंद महाराज परिवार बारे माता बारे तो बच्चों बारे बड़ा विस्थारपूर्वक चानना पाया। माँ जरा नाभ मूँह तो माँ कहने तो मैं समझा उस परमात्मा को याद कर रहे जोड़े बच्चे अपने माता पिता की सेवा करते हैं उस बच्चों तो परमात्मा कुछ भी लगा के नहीं रखता, उस बच्चों हर खुशी उन्होंने कारोबार के वादा मेरा कहने को भाव माँ बाप की जी सेवा वो बहुत जरूरी है। माता जी ने मैं ज्यादा मिलने का मौका नहीं मिले ना उन्होंने मिले नहीं, पर जे अगर असं माता पिता को नहीं मिले होते तो असं उन्होंने बच्चों के
परिवार चो माता पिता की तस्वीर देख रहे क्योंकि जोड़े बच्चे ने अच्छे समाज में साहब प्रतपाल सिंह जी साहब गुरबंध सिंह जी बिल्कुल मैं बहुत देवता ज्यादा करूँ क्योंकि ये अपने खेतीबाड़ी के समझ लो संबंधित फार्म ट्रैक्ट जरा काम कर रहे समझी गए ट्रैक्टर जसविंदर सिंह जी ये बच्चों को ही जोड़े बच्चे लायक ने जिन्होंने समाज बनाई है ये माता पिता का आशीर्वाद है माता पिता के संस्कार होंगे ने जोड़े बच्चे समाज चंगा विचरते हैं चंगे अपने रिश्ते बनाते हैं समाज एक अपना चंगा नाम बनाते हैं मेरा कहने का भाव माता जी बहुत ही चंगे सुभाव होंगे ने गुरु के नाल जुड़े हुए हैं ये परिवार ये बच्चों को मैं देख के अंदाजा ला सकता कि उन्होंने जी रिश्तेदार साख संबंधी जोड़े आए हैं माता जी बहुत ही सुलझे हुए सियाने मैं अपने वालों अपने परिवार वालों सरदार साहब सिंह जी तारू जो कैबिनेट मंत्री ने वो अच्छ महाराज साहब न मीटिंग की इस करके नहीं आ सके मैं चेचे तौर पर कहा हरप्रीत ढींड साहब पटियाले मेरे को रहा मेरा पका जिला हुक्म हो कि तुम जरूर आवान सरदार साहब सिंह जी ने इस परिवार दुख का प्रगटावा किया मैं अपने वालों और सारे सब परिवार जिनी भी सात संगत आई है सारे का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ गुरु दिन तरीकों बरतन गया उस उपरंत सारे चरणा अमृतसर साहब बेनती है परिवार कि गुरु के लंगर तैयार ने सारे ने गुरु के लंगर भी छक के जाने की कृपा करनी चाह लंगर भी तैयार ने सारे ने चाह भी लैके आनी फिर दिन वाहू जी चरण अरदास करते हैं सच्चे पिता उस पिछली गुरु अपने चरणा थान दौ पिछे परिवार बच्चों साख सुनियों माणा मन का बल बखी थोड़ा सारे का दौरे फिर बहुत बहुत धन्यवाद वाहू जी का खालसा वाहू जी वे भी महान खनौड़ा जी जनरल सकत्र पंजाब प्रदेश कांग्रेस अज इस ही परिवार नाल सरी ढिंगी जी अमरीस सरपंच जसों बाजरा दीपी जी फार्मा ट्रैक के ऑनर ने मालक ने वो भी परिवार नाल साझा करन वास्ते पहुँचे ने अमरजीत सिंह जी साधोहेड़ी राधा स्वामी नाभा डेरे के इंचार्ज ने जारविंदर सिंह जी ढींसा इन्होंने सारे का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने परिवार के नाल दुख साझा किया परिवार वालों कुछ भेटा कीतियां गई ने गुरद्वारा साहब बिशनगढ़ वास्ते 2100 रुपया बीबड़िया वाले शहीद बाबा जी वास्ते बिशनगढ़ वास्ते 1100 रुपया शहीद बाबा सुखा सिंह जी वास्ते भी 1100 रुपया ये भेटा सरदार गुरनाम सिंह जी बिशनगढ़ जी कोल ने वो आके उन्होंने को कृपा करके लैंड की कृपालता करनी जिहड़े भी उतों के प्रधान ने इंचार्ज ने बाकी सारिया संगत को परिवार को बेनती है ढींसा परिवार वालों सारे ने देख लैन तो बाद जिन्हें हजे तक भाई प्रशादा पानी नहीं छकिया बेनती है कि प्रशादा पानी छक के जाए जिन्हें ने प्रशादा पानी छक लिया चाह का लंगर भी तैयार है सारे ने चाह लेके जाए ब्लॉक फतेह भाई वाहगुरू जी का खालसा वाहगुरू जी बाबा जी बोले ने उत्थे चलो जी भाई असी अज माता गुरदीप कौर जी की अंतम अरदास दे उपर पिंड बिशनगढ़ आए हैं माता जी चाहे वो तकरीबन 72-73 साल की आयु भोग के गए अज आके उन्होंने माता एक जिहड़ा जीवन तो यह सीध ली
कि माता जी बहुत ही निघे सुभा दे अते गुरु घर नाल जुड़े हुए थी। उन्होंने अपने बच्चों बहुत ही वधिया संस्कार दिते जिहदी बदौलत मैं देखा सारे इलाके दे विचों माता जी नूं श्रद्धा ते सत्कार भेट करन वास्ते आए ने। सरदार साधु सिंह जी धर्मसूत कैबिनेट मंत्री पंजाब उन्होंने भी आना सी पर वो किसी रजेवें करके नहीं आ सके। उन्हां वल्लों भी मैं इस परिवार के हाजरी लवाई आ उन्हां दे नाल दुख साझा किया।